तो दोस्तों मैं जाने लगी अब अपने बगीचों में। आज 4-5 महीने से बारिश हुई है। बारिश होने के कारण से सुंदर सा हरे भरे होने लग गया। ये सूख गए थे, ये पानी भर के भी क्या कुछ नहीं हो रहा था। इसमें रखे हैं हमने बीज, ये पालक का बीज है और ये कोठरी में लगा दिया हमने। क्या कहते हैं, गोभी उपाड़ के शिमला मिर्च लगा रखा है। जब तक ऊपर से बारिश नहीं आती है तो तब तक अच्छा ही नहीं लगता है, सूख ही जाते हैं कैसे भी पानी डालूं तो। और यहाँ पर लगा दिया हमने शिमला मिर्च, गोभी उखाड़ के। फिर से दिखाती हूँ मैं आप लोगों को। तो यहाँ पर भी ये बकुल का फूल आने लग गया। और ये है मेथी, ये है। अब 2-4 दिन में बकुल का सब्जी भी तैयार हो जाएगा। थोड़ा गुड़ाई में भी अच्छा रहेगा क्योंकि बारिश होने से अच्छा मन लग रहा है, हरा भरा